हेलो दोस्तों, मैं संजना त्यागी आपके अपने यूट्यूब चैनल संजना बुटीक में आपका स्वागत करती हूं और उम्मीद करती हूं कि आप सब भी अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। और आज के वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी जीन्स या पैंट में चैन लगाना। ये देखिए, मेरे पास एक जीन्स है और इसकी जो चैन ख़राब है, तो इसे किस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं वो चीज़ हम वीडियो में सीखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक छोटी चैन की ज़रूरत होगी और उसके बाद फिर हम इसे यहाँ से उधेड़ लेंगे जो पहली जिप लगी हुई है। No, but I know your kind. You got a scheme like Ponzo. Venom hits fast, you a snake like that. Then you lay down flat, ho. I might be joking, but I'm trying for real. She already read inside my head and now she going for the kill. I'll be all about the love, but her leash won't stop. And I'm all about my shit, but the top got me stuck. Now she tripping this fast, man. She took her the fake fans. She goes to me hard now, might as well call me Pac-Man. Okay, now we taking it all back. Cause I never gave a fuck, just enough to make it track. All about the cloud, real imposter. Lost her, she slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, real imposter. Lost her, she slid up in my DM, अब जिस तरीके से हमारी पहली चैन यहाँ पर लगी हुई थी, सेम वही चैन हम यहाँ पर लगा देंगे। ये जो चैन मेरे पास है ये सादा चैन है और जो मैं अब इसमें लगा रही हूँ ये कंसील्ड चैन बोलते हैं इसे, कंसील्ड जिप। ये ज़्यादा अच्छी रहती है क्वालिटी वाइज, ये जल्दी ख़राब हो जाती है, ये ख़राब नहीं होती। तो अब जब भी कभी यूज़ करें तो कंसील्ड जिप ही लगाएं। तो देखिए, ये जो हमारी चैन है, ये सीधी साइड जो हमारी जिप या बाहर की साइड होती है वो जैसे वो पहली चैन लगी हुई थी सेम उसी तरीके से ये चैन को भी हम यहाँ पर इस तरीके से पहले इस पर ऐसे सिलाई लगा देंगे यहाँ तक और ये ऐसे पलटेंगे। फिर ये वाली चैन देखिए सेम ऐसे ही जैसे वो लगी हुई थी वैसे ही लगानी है, हमें कुछ नहीं करना है इसमें। देखिए यहाँ से इस तरीके से ये लगाकर यहाँ पर ऐसे करके इस पर सिलाई लगा देंगे और ऐसे ही चैन को यहाँ से लगाकर इस पर सिलाई लगा देंगे। तो चलिए पहले ये सिलाइयाँ अपनी पूरी कर लेते हैं। She all about the cloud, real imposter. Lost her, she slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, real imposter. Lost her, she slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, ऐसे करके ये डबल सिलाई पूरी लगा देंगे। जो हमने सिलाई यहाँ पे खोली थी से निकालने के लिए ये सिलाइयाँ भी दोनों साइड हम ओके करके लगा देंगे। I don't really know you, no, but I know your kind. You got a scheme like Ponzo. Venom hits fast, she a snake like that. Then you lay down flat, ho. I might be joking, but I'm trying for real. She already read inside my head and now she going for the kill. I'll be all about the love, but her leash won't stop. And I'm all about my shit, but the top got me stuck. Now she tripping this fast, man. She took her the fake fans. She goes to me hard now, might as well call me Pac-Man. Okay, now we taking it all back. Cause I never gave a fuck, just enough to make it track. All about the cloud, real imposter. Lost her, she slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, real imposter. Lost her, she slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like. तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी चैन बिल्कुल ओके लग चुकी है। ये देखिए, मैं आपको बंद करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल ओके इधर से भी और इधर से भी। और जो हमारी ख़राब जिप थी वो देखिए ये रही। तो इसी तरीके से आप भी घर पर ही कोई भी जिप, चाहे वो कैपरी है जी, लोअर की जो ये साइड पॉकेट होती हैं, इसी तरीके से हर एक जिप चेंज की जाती है। चाहे वो पैंट है, जीन्स है, बच्चे की कैपरी है या कोई भी हो A to Z, वो इसी तरीके से सबकी जिप चेंज होती हैं। और आप भी वीडियो की हेल्प से इसी तरीके से घर पर जिप चेंज कर सकते हैं। और वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।